इस सावन महादेव के दर्शन करने केदारनाथ जाना है तो फिर सुनो, अपने पास रखो बस 8,000 और ट्रेन पकड़कर आ जाओ हरिद्वार रेलवे स्टेशन। हरिद्वार से बस के थ्रू आ जाना सोनप्रयाग, जिसका चार्ज 800 से 1,000 रहेगा। अब सोनप्रयाग में कर लो रेंटेड रूम, जो आपको 1,000 से 1,500 में पड़ जाएगा। खाना भी 300 से 400 में हो जाएगा। अब नेक्स्ट डे अर्ली मॉर्निंग ही कैब से आ जाना गौरीकुंड, जहां से ट्रैकिंग स्टार्ट होती है। इस 22 किलोमीटर की ट्रैकिंग में आपको 8 से 10 घंटे लग जाएंगे। रास्ते में आपको बहुत सी खाने की शॉप मिल जाएगी, जहां आप लंच कर सकते हो। मंदिर के पास ही आपको कैंप और डॉर्मेट्री मिल जाएगी। अब रात को कैंप में स्टे करना और नेक्स्ट महादेव के दर्शन कर लेना।